रेलवे स्टेशन पर सीटी बजी और गाड़ी धीरे धीरे चल पड़ी। खिड़की से राहुल ने बाहर झांका। खेत, नदियाँ और गांव पीछे छूटते गए। हवा के झोंके ने उसका चेहरा छुआ और उसे लगा जैसे जिंदगी भी एक रेलगाड़ी है। हर स्टेशन पर नई मंजिल, नया अनुभव और नई सीख। सफर चलता रहता है और हर मोड़ पर एक नई कहानी जन्म लेती है। लाइक और सब्सक्राइब करें।